नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। गुज़श्ता वीडियो में आपको बताया था कि फेफड़े और सीने में होने वाली बीमारियों के बारे में। आज इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खांसी पर बात कर लेते हैं, जिसको उर्दू में खांसी, तिब्बी ज़बान में सवाल और अंग्रेज़ी में ब्रैकेट्स कहते हैं। जिस वक्त फेफड़े किसी मूज़ी या मुवाफ़िक ना आने वाली चीज़ को दफ़ा करने के लिए हरकत करता है तो इस हरकत की इस्तिलाह अतबा में सवाल यानी कि खांसी कहते हैं। इसका सबब अक्सर रतूबात बलगमी होता है, फेफड़ों में जमा हो जाती है जो कि बलगम, और फेफड़ों को इनको खारिज करने की ज़रूरत होती है, यानी कि इनको बाहर निकाला जाए। कई दफ़ा खुश्की और गर्मी की वजह से भी खांसी हो जाती है, तो इनकी अलामतें भी यही होती हैं। नज़ला या ज़ुकाम सर्दी की वजह से हो तो बच्चों और बड़ों को, बलगमी मिजाज वाले अशख़ास वाले लोगों को सर्दी के मौसम में ये ज़्यादातर होती हैं। इसमें अक्सर छाती में, सीने की हड्डी के नीचे खराश महसूस होती है और सांस मुश्किल से आता है और बार बार खांसी उठती है। रात को सोते वक्त और सुबह के वक्त खांसी ज़्यादा होती है। कभी ये सफ़ेद, कभी जर्दी माइल और कभी सब्ज़ बलगम मुश्किल से निकलता है। कई दफ़ा पतला, लेसदार, मैले रंग का बलगम निकलता है। बदपरहेज़ी की वजह से खांसी मुसलसल रहती है और पुरानी हो जाती है। ज़्यादातर ऐसा सर्दियों में होता है। अगर गर्मी और खुश्क की वजह से खांसी हो तो इसमें बलगम नहीं निकलता और खांसी खुश्क होती है। सीने पर भी खराश महसूस होती है। इस किस्म की खांसी अक्सर गर्म मिजाज वाले नौजवानों को मौसम गर्मा में हो जाया करती है। मैं आपको इसका इलाज बताता हूँ। अगर खांसी नज़ले की वजह से हो तो गुल बिनफ्शा 7 माशे, उनाब 5 दाने, सफिस्तान 9 दाने, गौज़बान 5 माशा, मुलट्ठी छिली हुई 5 माशा, जो कि आप किसी भी पंसारी से लेकर आधा किलो पानी में उबाल लें। उबलने के बाद इसको छान लें और इसमें 3 तोला खमीरा बिनफ्शा मिला लें और इसको मिक्स करने के बाद मरीज़ को ये पानी ऐसा ऐसा पिलाते रहें। अगर खांसी बलगम के जमा होने की वजह से है तो यही तरीका इस्तेमाल करें और खमीरा बिनफ्शा की जगह नबात सफ़ेद यानी कि चीनी 2 तोला मिला लें, जो हम घर में इस्तेमाल करते हैं। मरीज़ को वक्फे वक्फे से ये जोश दिया हुआ पानी पिलाते रहें। इससे बलगम भी खारिज होगा और खुश्क खांसी भी ख़त्म होगी, जो कि गर्मी की वजह से होती है। इसके अलावा लुआब भी दाना 3 माशा, उनाब 5 दाने, मगज़ कद्दू 3 माशा, मगज़ तरबूज 3 माशा, अर्क गौज़बान 12 तोला। ये तमाम चीज़ें अर्क में पीस कर शरबत बिनफ्शा के साथ 1 गिलास पानी में 2 तोला शरबत बिनफ्शा मिलाकर पिसी हुई दवाई 2 माशा सुबह और शाम इस्तेमाल करें। ये तमाम चीज़ें पंसार स्टोर से बआसानी मिल जाती हैं। इन तमाम चीज़ों से परहेज़ करें, यानी कि आलू, अरबी, मछली, लहसुन, प्याज, तेल से बनी हुई अशिया बिल्कुल परहेज़ करें। सर्दी की वजह से हो तो सर और सीना को सर्द हवा से बचाएं। ठंडे पानी का इस्तेमाल बंद कर दें। बादी और गंदी और बलगम पैदा करने वाली सर्द चीज़ों से मुकम्मल परहेज़ करें। इंशाअल्लाह इन तमाम वजूहात पर जो बीमारियां पैदा हुई जल्द अफाका होगा और मरीज़ सेहत पाएगा। आइंदा वीडियो में मैं आपको दमा और इसके इलाज के बारे में आगाह करूँगा। गुज़श्ता से पेवस्ता इस सिलसिले से जुड़े रहें। हमारे चैनल ए तबस्सुम को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। मोहम्मद यासिन तबस्सुम को दीजिए इजाज़त।